एक बार की बात है। एक छोटे से गांव में रहते थे ये दो चिड़िया जिनका नाम चीचक और मिंटू था। ये दोनों साधारण नहीं थे बल्कि जादुई पक्षी थे। उनकी आवाज़ में जादुई मधुरता छिपी होती थी। एक दिन गांव के ही गरीब किसान का बेटा मुन्ना जंगल में लकड़ी बीन रहा था। अचानक उसकी नज़र एक पेड़ पर लगी। चिचक और मिंटू दोनों ही बीमार बेहोश होकर नीचे पड़े हुए थे। मुन्ना दयालु था। उसने तुरंत अपने कुल्हड़ से उन पर पानी छिड़का और उन्हें उठाने की कोशिश की। धीरे धीरे दोनों चिड़िया होश में आई और मुन्ना को देखकर कृतज्ञता से झिरझिरा उठे। उस दिन से मुन्ना और चिड़िया का एक अद्भुत दोस्ती का बंधन बंध गया। मुन्ना उनका देखभाल करता और उनका घोंसला साफ करता, गीत सुनाकर उनका मनोरंजन करता। चिड़िया भी बदले में मुन्ना को जंगल के जड़ी बूटियों के बारे में बताता और सुबह की शांत हवा में तीनों साथ साथ खेलते। एक दिन मुन्ना ने बड़ी जिज्ञासा से कहा, तुम इतने खूबसूरत और जादुई हो, मुझे भी जादू सिखाओ ना। चीचक और मिंटू दोनों ही हंस पड़े। उन्होंने कहा, मुन्ना, जादू केवल प्राकृतिक दुनिया के साथ सच्चे रिश्ते से ही खिलता है। तुमने हमारी देखभाल की, हमारा सम्मान किया, हमें बचाया है, इसलिए हम तुम्हें रास्ता दिखाएंगे और हम तुम्हें जादू का ज्ञान अवश्य देंगे। इस तरह शुरू हुआ मुन्ना का जादुई सफ़र। चिड़िया उसे पौधों, पहाड़ों और नदियों की भाषा समझाती। उन्होंने उसे हवा को सुकून देने वाला मंत्र, पशुओं से बात करने के रहस्य और सूरज को मुस्कुराने के गीत सिखाए। धीरे धीरे मुन्ना भी अपनी जादुई शक्तियाँ विकसित करने लगा। वह बीमार पौधों को ठीक कर सकता था, सूखे खेतों में बारिश ला सकता था और जंगली जानवरों के साथ शांति से रह सकता था। गांव वाले मुन्ना के बदलाव को देखकर चकित रह गए। पहले वे हंसते थे, मुन्ना का मजाक उड़ाते थे, लेकिन जब उन्होंने देखा कि मुन्ना उनकी फसलों को बचा रहा है, बीमार लोगों को ठीक कर रहा है और जानवरों से बात कर रहा है, तो उनका नज़रिया बदल गया। वे उसकी जादुई शक्तियों के लिए नहीं, बल्कि उसके दयालु स्वभाव और प्रकृति के साथ उसके जुड़ाव के लिए उसका सम्मान करने लगे। मुन्ना चिचक और मिंटू के साथ मिलकर अपने जादू का इस्तेमाल समाज की भलाई के लिए करने लगा। उन्होंने सूखे के दौरान गांव में पानी लाया, खेतों में नए फसल लगाए और गांव के बच्चों को पक्षियों की भाषा समझना सिखाया। गांव हरा भरा हो गया और खुशियों से भर गया। एक दिन गांव के बाहर से एक धनी व्यापारी आया। उन्होंने मुन्ना की जादुई शक्तियों के बारे में सुना था और उसे अपने साथ शहर ले जाने चाहता था। मुन्ना ने मना कर दिया। उसने कहा, मेरा जादू मेरे गांव, मेरे दोस्तों और प्रकृति के साथ मेरे बंधन से ही ताकत पाता है। मैं यहीं रहकर इसी मिट्टी को जादुई बनाना चाहता हूँ। व्यापारी निराश हो गया। वह निराश होकर लौट गया, लेकिन उनकी कहानी आसपास के गांव तक फैल गई। गांव के लोग मुन्ना की सलाह लेने लगे। मुन्ना भी सभी की मदद करता था, किसी से भेदभाव नहीं करता था। मुन्ना की इस कहानी से हमें यही सीख मिलती है कि हमें हर किसी की मदद करनी चाहिए, बिना किसी स्वार्थ के। प्यार और दोस्ती ही जादू का एकमात्र रास्ता है। हमें कभी भी एक दूसरे को लेकर भेदभाव नहीं करनी चाहिए। यथासंभव हमें सबकी मदद करनी चाहिए। हम आपके लिए हमेशा ऐसे ही वीडियोस लाते रहते हैं। अगर आपको हमारी ये कहानी
पसंद आई हो तो हमारे वीडियो को लाइक और हमारे चैनल स्टोरीज़ आरवी को सब्सक्राइब ज़रूर करें।